हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम। क्या आपके घुटनों में तकलीफ रहती है या घुटनों को मोड़ते वक्त उसमें कट कट की आवाज़ें आती हैं? अगर आपके पैरों में इस तरीके से घुटनों में आवाज़ें आती हैं तो आपके लिए मैं एक ऐसी बेस्ट एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ जिससे ये घुटनों की कटकटाहट बहुत ही हद तक कम या ख़त्म होने वाली है। इसको कम से कम 15 से 20 दिनों तक आपको लगातार करना है और आप रिजल्ट खुद देख सकते हैं और इसका डेमो मैं अभी यहाँ दिखाने वाला हूँ। देखिए, इसके लिए सबसे पहले अपन को अपने घुटने को बॉल्स्टर के ऊपर रेस्ट कराना है और एक वेट कफ का इस्तेमाल करना है। अब पैरों को धीरे धीरे सीधा करना है, घुटने को सीधा करना है, पंजों को अपनी तरफ खींचना है और 10 सेकंड तक होल्ड करके रखना है। जब 10 सेकंड हो जाएं तो उसके बाद पैरों को धीरे धीरे नीचे लेके आना है। इससे हमारी वीएमओ मसल की स्ट्रेंथनिंग होती है। इससे हमारे घुटनों की कटकटाहट धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। थैंक यू।